दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ हिचकी के बारे में। हमें हिचकी क्यों आती है, हिचकी आने का कारण क्या होता है और हिचकी से निजात पाने के लिए आपको किन किन उपायों को करना चाहिए। दोस्तों ये सब जानकारी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो दोस्तों इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें। दोस्तों वीडियो के लास्ट में मैं आपको एक 100% कारगर टिप्स के बारे में बताऊंगा, जिससे आप हिचकी से मात्र 3 सेकंड में निजात पा सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों हिचकी को लेकर लोगों में तरह तरह की बातें सुनने को मिलती है। जब किसी को हिचकी आती है तो वो ये कहता है कि कोई मुझे याद कर रहा है, इसीलिए मुझे हिचकी आ रही है। लेकिन विज्ञान ये कहता है कि इसका किसी के याद करने से कोई संबंध नहीं है। ये एक वायु विकार का रोग है। जब छाती और पेट के बीच की मांसपेशी, जिसे डायाफ्राम कहते हैं, अगर वो किसी वजह से सिकुड़ने लगते हैं तो हमारे फेफड़े काफ़ी तेज़ी से हवा खींचने लगते हैं और सांस लेने में काफ़ी दिक्कत होने लगती है। इस पूरी प्रक्रिया में पेट की हवा हिक हिक आवाज़ के साथ साथ हिचकी के रूप में मुंह से निकलती है। हिचकी आने के बहुत से कारण होते हैं। आइए दोस्तों जानते हैं हिचकी आने के कारण और उसके उपचार के बारे में। दोस्तों सबसे पहले हम जान लेते हैं कि हिचकी आने का क्या कारण होते हैं। दोस्तों मैं आपको पहले ही बोल चुका हूँ कि हिचकी लगातार आने का कारण डायाफ्राम यानी छाती और पेट के बीच की मांसपेशी की मसल्स के अचानक सिकुड़ने की वजह से भी हो सकती है। इसके अलावा हिचकी आने के बहुत से कारण होते हैं, जैसे कि जल्दी जल्दी भोजन करना और खाना खाते समय बात करने की खराब आदत से भी हिचकियाँ हो सकती है। बहुत अधिक तेल और मसालेदार भोजन का सेवन करना, बहुत अधिक मात्रा में अल्कोहल का सेवन करने से, बहुत अधिक तनाव और गुस्सा आने की वजह से, खून की कमी, कोई पुरानी बीमारी की वजह से और एसिडिटी की समस्या हो, और तो कई बार दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट भी हिचकी की वजह बन जाते हैं। और ऐसे में हमें समझ नहीं आते हैं कि इसे रोकने के लिए हमें क्या करना चाहिए। तो आइए दोस्तों आपको बताते हैं कि हिचकी रोकने के कुछ बहुत ही आसान उपाय के बारे में, जिसे अपनाकर आप चुटकी में अपने हिचकी पर काबू पा सकते हैं। अगर आप हिचकी से परेशान हैं तो ऐसे में उसे रोकने के लिए नींबू और शहद काफ़ी मददगार होते हैं। आपको बस इतना करना है कि थोड़े से नींबू के रस में थोड़ा सा शहद मिलाकर चाट ले, तुरंत हिचकी बंद हो जाएगी। अगर आपको हल्की सी हिचकी आए तो आप पानी पिए। पानी पीने से डायाफ्राम अपने निश्चित स्थान पर पहुंच जाते हैं और हिचकियाँ रुक जाती है। जब भी हिचकी आए आप धीरे धीरे पानी पिए। अगर हल्की हिचकी आए तो तुरंत हिचकी रुक जाती है। दोस्तों अब मैं आपको जो उपाय के बारे में बताने जा रहा हूँ, जो टिप्स के बारे में बताने जा रहा हूँ, वो एकदम 100% आपके हिचकी को बंद कर देगा। अगर आपको बार बार हिचकी आ रही है और थामने का नाम ही नहीं ले रहा है तो आप इस उपाय को कर सकते हो। अगर आप हिचकी से बहुत परेशान हैं तो थोड़ी देर के लिए अपने सांस रोक ले। 3 से 4 सेकंड के लिए आप अपने सांस को पूरी तरह से रोक ले, जिससे आपके मस्तिष्क में ऑक्सीजन नहीं जा पाएगी और हिचकी रुक जाएगी। ये बहुत ही हल्का और सही तरीका है हिचकी को रोकने के लिए। दोस्तों अगर आपको बार बार हिचकी आ रही है तो ये उपाय आपके लिए बेस्ट है। दोस्तों ये उपाय करने से आपको कुछ ही सेकंड में यानी 3 से 4 सेकंड के अंदर ही आपके हिचकी रुक जाती है। ये एकदम 100% गारंटी। तो दोस्तों इसी के साथ मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी इस वीडियो पसंद आए है। अगर आपको हमारी इस वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। दोस्तों अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी इनेबल जरूर करें। तो दोस्तों तब तक के लिए टेक केयर।